गाज नदी का सैलाबी पानी मंझर झील में दाखिल होना शुरू। इंजीनियर शहबाज डिवीजन सेहन इम्तियाज अबड़ू ने बताया कि गाज नदी का सैलाबी पानी 36 घंटों में मंझर झील 0 पॉइंट पहुंचेगा। उन्होंने बताया कि मंझर झील की सतह 115 फुट 4 इंच RL तक है और गुंजाइश 123 फुट 5 इंच RL तक है। इम्तियाज अबड़ू ने बताया कि झील की सतह 123 फुट 5 इंच RL तक पहुंचने के बाद इमरजेंसी डिक्लेयर की जाती है। उन्होंने ये भी बताया 5 दरवाजे खोल दिए गए हैं। अड़ल टेल के 5 दरवाजों से झील का पानी दरिया सिंध में छोड़ा जा रहा है। इम्तियाज अबड़ू ने बताया कि अड़ल टेल से झील का 1500 से 2000 क्यूसेक पानी दरिया सिंध में दाखिल हो रहा है। उन्होंने मजीद बताया कि गाज नदी का सैलाबी पानी इशू नहीं है। ये पानी ज्यादातर काछों के मैदानी इलाकों में फैल जाने के बाद कम मिकदार में झील में दाखिल होता है।